बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। स्टार्ट विद द नेम ऑफ अल्लाह। आई मोहम्मद रफीक बताफी, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज लतीफाबाद हैदराबाद। टुडे आई एम गोइंग टू डिलीवर लेक्चर ऑन द ब्लड वेजल्स एंड वाल्स, चैप्टर नंबर 14, फर्स्ट ईयर। दिस इज द रिमेनिंग पोर्शन ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम। आई हैव ऑलरेडी डिस्कस इन heart part 1, part 2, and also different mechanisms of a heart. This is just on the blood vessels and valves. ये जो topic है ये मेरा blood vessels और valves के ऊपर है। आप इसे अगर देखेंगे तो you will get clear cut concept about the blood vessels and valves. First we are going to start from the blood vessels. Blood vessels, these are the tubes that carry blood from heart to different body parts and from different parts towards the heart. Blood vessels are the component of circulatory system, we can say, that are involved in the transport. Blood vessels carry blood that possess the plasma, nutrients, minerals, salts, and hormones, oxygen, carbon dioxide, whatsoever each and every part of your body required, that circulated by these type of tubes, vessels. Vessels are present everywhere in your living body. These are the blood vessels you can see here. This is the network of blood vessels, you can see. Another, you can see, this is a complete structure of organism, human being. That red color show the arteries and blue color show the veins. These are the arteries and veins that are present in the body. Types of blood vessels. Blood vessels are of three types. One are the arteries, other are the veins, and third one is the capillaries. These all are the tubes that carry blood from one part, from heart to different body parts, and from different parts towards the heart again. Means that is the circulatory. We have discussed the pumping device already. That is the heart. Now we are here concerned with the trick. How means blood move from heart to different body parts, and from different body parts towards the heart. So first time circulatory system and these vessels observed by William Harvey in 17th century. First we are going towards the arteries. Arteries are vessels that carry blood high in oxygen content away from the heart to the farthest parts, farthest part reach of the body. Or we can say, arteries are the blood vessels. These are the tubes that carry blood from heart to different other parts, or we can say carry away from the heart. Arteries carry blood away from the heart. Heart se different body part ki taraf jo blood jati hai wo kiski madad se jati hai? Arteries ki madad se. Tamam arteries human body mein oxygenated blood carry karti hain, except pulmonary artery that carry blood from the left right ventricle to lungs. Pulmonary artery we have discussed in the heart also. Arteries form the means resultant form of hemoglobin. Oxyhemoglobin is what makes material blood lock blood look bright red color. Means more brighter colored blood always travel through the arteries. सबसे बड़ी जो आर्टरी होती है उसको एओटा कहा जाता है, और जो नॉर्मली आर्टरीज हम वर्ड यूज करते हैं, सिमालिस जो होती है उसको आर्टरियोल्स कहा जाता है। हार्ट से जो बड़ी आर्टरी ब्लड लेके जाती हैं, जैसे हमारे पास सिस्टमेटिक एओटा है, कैरोटिड एओटा है, तो ये वो आर्टरीज हैं जो कैरी ब्लड अवे फ्रॉम द हार्ट तो कर रही होती है, मगर दैट आर लार्ज साइज। एओटा लार्ज साइज है, सिस्टमेटिक एओटा, कैरोटिड एओटा, दैट आर लार्ज साइज। और सबसे छोटी जो
आर्टरीज होती हैं जो कैपिलरीज को ब्लड दे रही होती हैं, उनको हम नाम देते हैं आर्टरीओल्स। आर्टरीओल्स गिव ब्लड टू द कैपिलरीज। नेक्स्ट वन दैट आर द वीन्स। वीन्स वो हैं जो आपको बाहर से नजर आ रही होती हैं, आउटसाइड द बॉडी आप जो देख रहे होते हैं कि मोटी तगड़ी ट्यूब्स जो हैं बॉडी से जो हैं ब्लड कैरी कर रही होती हैं। वीन्स कैरी ब्लड टूवर्ड्स द हार्ट, मीन्स बॉडी के डिफरेंट पार्ट से ब्लड कैरी करके हार्ट की तरफ लेके आना किसका काम होता है? इन वीन्स का काम होता है। वीन्स कैरी ब्लड फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स टूवर्ड द हार्ट। ऑल वीन्स कैरी डी ऑक्सीजिनेटेड ब्लड एक्सेप्ट पल्मोनरी वीन। सिमिलरली पल्मोनरी वीन कैरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द लंग्स टू राइट ऑट्रियम ऑफ द हार्ट, दैट्स वाई दैट इज ऑक्सीजनेटेड। तमाम आर्टरीज डी ऑक्सी सॉरी तमाम वीन्स डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं सिवाय पल्मोनरी वीन के। और वीन्स भी जो बड़ी होती हैं उनको हम वीने केवा कहते हैं, जैसे सुपीरियर वेने केवा कलेक्ट ब्लड फ्रॉम द अपर बॉडी पार्ट्स टूवर्ड द राइट आर्ट्रियम, इनफीरियर वेने केवा दैट कलेक्ट ब्लड फ्रॉम द लोअर बॉडी पार्ट्स टूवर्ड्स द हार्ट और राइट आर्ट्रियम। तो लार्ज वीन्स को वीने केवा कहा जाता है और स्मॉल वीन्स को वेन्यूल्स कहा जाता है। आर्टरियोल्स ब्लड देती हैं किसको? कैपिलरीज को। कैपिलरीज से ब्लड मिलता है वेन्यूल्स को, फिर वेन्यूल्स कलेक्ट कर करके कुछ वीन्स को देती हैं, फिर ये वीन्स बड़ी वीन्स होती हैं जिनको हम वीने केवा कहते हैं उनके अंदर डालती हैं, फिर यही वीन्स हार्ट के राइट आर्टियम के अंदर जाकर ब्लड ओपन होता है। वीन्स की जो होती हैं वीन्स की जो यू कैन सी हियर दिस इज दीज आर द वीन्स। वीन्स की जो वाल्स होती हैं जैसे हमने आर्टरीज की वाल्स के लिए पढ़ा था सिमिलर होती हैं, मगर उनमें इलास्टिक टिश्यूज नहीं होते। और जो वीन्स हैं उनका अंदरूनी जो सेंट्रल ल्यूमन होता है वो मोटा होता है, ज्यादा बड़ा होता है, खुला हुआ होता है, क्योंकि उसको ज्यादा ब्लड कलेक्ट करनी होती है, जबकि आर्टरीज का बारीक होता है ताकि जोर से ब्लड जो है दूर दूर तक पहुंचे, इस वजह से होता है। और वीन्स जो होती हैं उनमें भी ऐसे होता है, ट्यूनिका एक्सटर्ना, ट्यूनिका इंटीमा, ट्यूनिका इंटीमा का भी हम वर्ड यूज करते हैं, बाहर वाली जो लेयर होती है उसके लिए ट्यूनिका एक्सटर्ना, मिडल लेयर जो होती है ट्यूनिका मीडिया, और इंटीमा इनर। तो ये सेम टर्मिनोलॉजी जो है हम किसके लिए? आर्टरीज और वीन्स दोनों के लिए भी हम यूज कर रहे होते हैं। तो बॉडी के बाहर जो हम इंजेक्शन भी लगाते हैं इंट्रावीनस जिसको हम आईवी कहते हैं, वो ज्यादातर इन ट्यूब्स के अंदर लगाते हैं, इन ब्लड वेजल्स के अंदर लगाते हैं। ये देखें ये हैं, या ये जो हैं ये वाली जो ट्यूब्स आपको ब्लड वेजल्स नजर आ रही हैं, ये क्या हैं? दीज आर द ब्लड वेजल्स, ये वीन्स कहलाती हैं, वीन्स कहलाती हैं ये। और हमारी डीप टिश्यूज के अंदर जो होती हैं वो आर्टरीज कहलाती हैं। आर्टरीज और वीन्स इनके वाल जो हैं वो इम्परमीएबल होती हैं, डू नॉट अलो ब्लड टू मूव आउट। ब्लड को अगर मूव करना है, बाहर निकलना है, टिश्यूज की तरफ जाना है, या टिश्यूज से कोई भी चीज ब्लड के अंदर एड होनी है, तो दैट डन बाय द परमिएबिलिटी ऑफ कैपिलरीज, नॉट बाय द हेल्प ऑफ आर्टरीज एंड वीन्स। नेक्स्ट एंड इन अदर थिंग यू शुड कीप इन माइंड, जो आर्टरीज होती हैं उनका जो सेंट्रल ट्यूब होता है उसमें कोई रुकावट नहीं होती, उसको हम कहते हैं कि देयर इज नो अवेलेबिलिटी ऑफ एनी वाल्व। और जबकि जो वीन्स होती हैं उनके अंदर ये वाल्व्स पाए जाते हैं, इन वाल्व्स को हम नाम देते हैं कि ये जो अंदरूनी वाल्व्स हैं दीज वाल्व्स आर नोन एज सेमी ल्यूनर वाल्व्स। सेमी ल्यूनर वाल्व्स कहलाते हैं ये, सेमी हाफ मून लाइक स्ट्रक्चर में हमें नजर आते हैं, इस वजह से इसको हम नाम देते हैं सेमी ल्यूनर। ये ओपेंड हैं और ये क्लोज्ड हैं। इन वाल्व का काम क्या होता है कि ब्लड को आगे तो मूव करने दिया जाएगा, मगर वापस आने की अगर ब्लड कोशिश करती है तो ये वाल्व बंद हो जाते हैं। वीन्स जो हैं उनके अंदर क्योंकि पीछे से कोई हर्ट नहीं है, कोई पंपिंग डिवाइस नहीं है, तो बॉडी से कहीं से भी ब्लड कलेक्ट कर रही होती है, जब वीन्स के अंदर आ जाती है ब्लड कैपिलरीज की मदद से वेन्यूल्स के अंदर आ जाती है, वेन्यूल से वीन्स के अंदर आती है, ये ब्लड आगे जा सकती है, रिवर्स बैक नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि इनके अंदर ये छोटे छोटे से वाल्व अवेलेबल हैं। तो ये वाल्व ओपन दिखाया गया हमें और ये क्या है? क्लोज्ड है। तो मींस इन वाल्व का काम क्या होता है? दे आर बैकवर्ड प्रिवेंट, ये ब्लड को रोकते हैं ताकि वापस न जाए, आगे जा सकते हैं, आगे मतलब किस तरफ? फॉरवर्ड टूवर्ड्स द हार्ट। तो इस वजह ये इस तरीके से। अब ये कुछ और वाल्व भी होते हैं जो आप देख सकते हैं, ये सेमी ल्यूनर वाल्व हैं जो ज्यादातर एर्टिक रीजन पे पाए जाते हैं और उनपे
इनको भी हम सेमिलुनर वाल्स का नाम देते हैं, ये वाले जो है सेमिलुनर वाल्स है। बाकी ये दो जो दिखाए गए हैं ये वाले, इनको हम पल्मोनरी वाल्स का भी नाम देते हैं। ये जो है एक और चीज कि ये ह्यूमन हार्ट है, ह्यूमन हार्ट के अंदर भी अंदर हमने एक चीज देखी थी, बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड का हमने ट्रम वर्ड यूज किया था। राइट साइड पे ये ट्राइकस्पिड और लेफ्ट साइड पे ये क्या है, बाइकस्पिड है। इस जगह पे सेमिलुनर वाल्स की अवेलेबिलिटी है। इन सेमिलुनर वाल्स का काम क्या होता है, रुकावट क्रिएट करते हैं। ये एयरट्रिक सेमिलुनर वाल्स भी इनको हम कहते हैं। जबकि ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड जो है इंटर आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्स होते हैं। ये ट्राइकस्पिड जो है, दिस इज अ ट्राइकस्पिड, ये तीन साइड पे ये खुला हुआ होता है, बीच से ब्लड निकलता है, फिर तीन साइड से ये बंद हो जाता है, इस वजह से ट्राइकस्पिड। और जबकि ये बाइकस्पिड या मिट्रल वाल कहा जाता है, ये दो साइड से कोलैप्स होके बंद होता है, इस वजह से इसको हम नाम देते हैं कि ये बाइकस्पिड है। बाकी ये पल्मोनरी और एओर्टिक दिखाए गए हैं, क्योंकि ये पल्मोनरी और एओर्टिक जो हार्ट से ब्लड पंप हो रही होती है, तो उस दौरान इस ब्लड को वापस जो है वेंट्रिकल्स के अंदर आने से रोकने के लिए किस चीज की जरूरत पड़ती है, इन वाल्स। सो नेक्स्ट वन दैट आर द कैपिलरीज। कैपिलरीज आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द टिश्यूज, बिकॉज टिश्यूज ऑलवेज गेट ब्लड या कलेक्ट ब्लड या वट सो एवर ब्लड टिश्यूज रिक्वायर्ड दैट कलेक्टेड बाई द हेल्प ऑफ कैपिलरीज। आर्टरीज जो सबसे छोटी आर्टरीज है उनको आर्टरियोल्स कहा जाता है। आर्टरियोल्स ब्लड ऑक्सीजनेटेड लेके आती है इधर, और ये वाला जो रीजन है इसको हम नाम देते हैं कि ये कैपिलरीज है। अब इन कैपिलरीज से मटीरियल बाहर निकलेगा, जो भी टिश्यूज को मटीरियल चाहिए दैट कलेक्टेड बाय द हेल्प ऑफ कैपिलरीज। अगेन जो भी मटेरियल है दोबारा ब्लड का 85% दोबारा ब्लड के अंदर चला जाता है, 15% जो है लेफ्ट की फॉर्म में बाहर रह जाता है। और ये जो मटेरियल ब्लड के अंदर आ जाता है कैपिलरीज की मदद से जाकर किसके साथ एड होता है, इन विन्यूल्स के अंदर, फिर विन्यूल्स कनेक्ट कर रही होती है वीन्स के अंदर, फिर वीन से वीने केवा में, फिर सुपीरियर इंफीरियर कोई भी वीन हो सकती है। तो इसी तरीके से ऑक्सीजनेटेड ब्लड इस तरफ आ रहा है, और इस पॉइंट पे ये वाले जो पॉइंट्स है, ये वाली जो जगह दिखाई गई है जिसको हम कैपिलरी बेड का भी नाम दे रहे हैं, इस जगह पे टिश्यूज ऑक्सीजन लेते हैं, और इसी जगह पे कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड के अंदर एड होता है। सो ब्लड से कार्बन ऑक्सीजन का टिश्यूज को मिलना, और टिश्यूज से जो है कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड के अंदर एड होना कहाँ पे होता है, इस पॉइंट पे होता है। ये पॉइंट जो है इसको हम कैपिलरी बेड का नाम देते हैं। और इसी तरीके से ये जो है कैपिलरीज हमारे पास काम कर रही होती हैं। कैपिलरीज बिल्कुल बारीक होती हैं। इनके डिफरेंस को भी हम आइडेंटिफाई करते हैं कि किस तरीके से वो आ गया थोड़ा सा। तो हार्ट है, हार्ट ब्लड पंप कर रही है ये आर्टरीज, बड़ी आर्टरी को, फिर छोटी छोटी सी आर्टरियोल्स को मिल रहा है, फिर इस तरीके से जो है कैपिलरीज को मिल रहा है, फिर इस जगह पे एक्सचेंज ऑफ गैसेस या एक्सचेंज ऑफ फूड या एक्सचेंज ऑफ न्यूट्रिएंट्स, जो भी मटेरियल टिश्यूज को चाहिए इस जगह पे होता है, फिर दोबारा विन्यूल्स की तरफ आता है, फिर वीन्स के ऊपर, फिर उसके बाद वीने केवा की तरफ से हार्ट के अंदर, फिर इसी तरीके से हार्ट पंप करती है किसके अंदर, ब्लड एओटा के अंदर, फिर एओटा से आर्टरी में, आर्टरियोल्स में, और इसी तरीके से ये ब्लड सर्कुलेट करता रहता है। दिस इज अ कंप्लीट मैकेनिज्म। यू कैन सी एन अदर थिंग, यू कैन सी हियर इज द डिफरेंस बिटवीन द आर्टरीज, कैपिलरीज एंड वीन्स। दीज आर द आर्टरीज, दिस इज अ फिगर ऑफ आर्टरी, and this is a figure of vein, and this is a capillary bed. Arteries carry blood away from the heart, jabki it carry towards the heart. In between the arteries and veins there is availability of capillaries. It also possesses three layers, but the layer is muscular and elastic. Their outer layer is muscular but non-elastic in nature. It possesses walls, semilunar walls, but it do not possess walls. While the blood vessel artery that present in deep skin it carry oxygenated blood, while the veins thoroughly present outside, yeah, internally present, but it do not possess oxygenated blood except the pulmonary vein. And this is a capillary. These are the capillaries. Their walls are very thin, minute, and few, or we can say capillary beds. Material diffuse in and out by the help of this capillary. And what is a similar condition or common in between the blood vessels? Shear epithelial layer. Both have, all have the epithelial layer. Transport blood, gaseous exchange and other materials found in all parts of the body. All parts of the body
all parts of the circulatory system that means distribute whatsoever transported toward the tissues that occur by the help of these. You can see this is a complete sketch of a circulatory system. These are the organs, and this is a heart. हार्ट से ब्लड जा रहा है, हार्ट है ये, हार्ट से ब्लड जा रहा है लंग्स की तरफ, फिर लंग्स में एक्सचेंज ऑफ गैसेस, फिर एक्सचेंज ऑफ गैसेस के बाद दोबारा हार्ट के अंदर, फिर हार्ट से अपर बॉडी पार्ट, अपर और लोअर बॉडी पार्ट की तरफ, जो है डिफरेंट पार्ट्स हैं हमारे जो हैं उनकी तरफ ये ब्लड जा रहा है, दोबारा ऑर्गन्स की तरफ, फिर इसी तरीके से ये प्रोसेस प्रोसीड होता है जो हमारी बॉडी के अंदर. सो थैंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग मी एंड काइंडली लिसन इट केयरफुली. आप इसको जो है बेहतर तरीके से सुने समझें, ताकि अगर जो है कोई प्रॉब्लम हो तो कंटेक्ट विद मी. दिस इज माई कंटेक्ट नंबर ऑल्सो, एंड सब्सक्राइब माई चैनल. थैंक यू.